में जहरीले कफ सिरप से एक और बच्चे की मौत हो गई है। किडनी फेल होने से उसकी सांसें थम गईं। छिंदवाड़ा में कफ सिरप से अब तक 17 मासूमों की मौत हो चुकी है। उधर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की सख्ती के बाद एक्शन लगातार जारी है। कल ड्रग इंस्पेक्टर पर कार्रवाई हुई तो आज प्रदेश में ड्रग इंस्पेक्टर एक्टिव मोड में नजर आए। मेडिकल स्टोर पर छापेमारी करते दिखे वो। उधर बच्चों की मौत मामले में सियासत तो गरमाई हुई ही है, लेकिन इस बीच सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई और मामले की जांच राष्ट्रीय न्यायिक आयोग या फिर सीबीआई के जरिए विशेषज्ञों की समिति से कराए जाने की मांग की गई है। जहर वाली कफ सिरप का कहर लगातार जारी है। नागपुर के अस्पताल में एक और मासूम ने दम तोड़ दिया है। बच्चों को दवा पिलाई और उसकी तबीयत बिगड़ गई। 3 साल के वेदांत के साथ भी वही हुआ जो बाकी बच्चों के साथ हुआ। शुक्ला मैडम के यहाँ दिखा गोनिकल सर ने एक सिरप लिख के दिए थे। वो सिरप हम लोगों ने बच्चे को पिलाए थे बुखार का। तो वो बच्चे को पिलाने के बाद में अचानक उसको उल्टी दस्त चालू हो गए। बच्चा सुध-बुध खो दिया, बहुत ज़्यादा हो गया। फिर हमने शुक्ला मैडम के यहाँ दिखाया। शुक्ला मैडम ने सीधा मैन हॉस्पिटल लिख दिए। मैन हॉस्पिटल गए तो वहाँ के सर ने नागपुर रेफर कर दिए बच्चे को। बोले उनको रिपोर्ट आई है, बोले बच्चे को किडनी और लीवर में सूजन आ गई है, बोले इसका नागपुर लेकर जाना पड़ेगा करके। तो कल रात को हम बच्चे को नागपुर लेकर गए और सुबह अचानक उनकी डेथ हो गई। दवाई में मिले जहर से एक एक कर मासूम दम तोड़ रहे हैं और परिजन इतने बेबस हैं कि कुछ नहीं कर पा रहे। मौत का जिम्मेदार केवल मैं हूँ जो उसको दवाई के रूप में जहर दे दिया। मैं समझ रहा हूँ आपकी फीलिंग्स, लेकिन आपको बच्ची बीमार थी, मैं उसको दवाई के रूप में जहर दी। हम तो डॉक्टर के ऊपर भरोसा करके गए थे सर। नहीं, लेकिन आपको नहीं पता था ये चीज। खुद को ही अपने बच्चों की मौत का जिम्मेदार मान रहे हैं, लेकिन जो जिम्मेदार है वो मौन है। इसी बीच एक और डराने वाला खुलासा हुआ है। जांच रिपोर्ट में 2 और कफ सिरप जहरीले पाए गए तो वही केमिकल जो कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप में मिले थे। कफ सिरप, रिलाइफ और रेस्पी फ्रेस TR में तय मात्रा से ज्यादा खतरनाक केमिकल मिला है। इन कफ सिरप में डाइएथिलीन ग्लाइकॉल की ज्यादा मात्रा पाई गई। ये कफ सिरप गुजरात में बनाए जाते हैं। अब कफ सिरप का मसला सर्वोच्च अदालत तक पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की गई है। याचिका में जहरीली खांसी की दवाओं को तुरंत रोक की मांग की है। साथ ही ऐसी सभी दवाओं को रिकॉल कर बिक्री पर देश भर में रोक लगाने की मांग की है। दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की बात कही गई। पूरे मामले की जांच सीबीआई समेत अन्य केंद्रीय जांच एजेंसी से कराए जाने की गुहार लगाई गई। कफ सिरप मामले में सियासत भी लगातार जारी है। कांग्रेस का आरोप है कि डॉक्टर पर FIR करना समाधान नहीं। उधर कांग्रेस के आरोपों पर बीजेपी ने पलटवार किया है। उसको बिना देखे इंदौर में परमिशन दे दी गई। इसमें बड़ा लेन देन होता है। ये ड्रग्स विभाग जो है हर चीज को अप्रूव करने के पैसे लेता है और पैसे लेके जो भी जिसमें जहाँ से पैसा मिलता है उसको अप्रूव कर देता है। ये भ्रष्टाचार का मामला है, लंबा भ्रष्टाचार। ये मध्य प्रदेश की सख्त और संवेदनशील मोहन सरकार है। सख्ती से कार्रवाई हुई है। जिन लोगों ने इस नकली दवाई में जिससे अमानक स्तर था उन पर सभी पे कार्रवाई की गई है, चाहे अधिकारी हो या फिर कंपनी निर्माता कंपनी। और उसके बाद संवेदनशीलता ये माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं उन सभी पीड़ित परिवारों के यहाँ होकर आए, उनको आश्वासन दिए। फिलहाल जहरीले कफ सिरप को लेकर मध्य प्रदेश में कोहराम मचा है। अभी न जाने कितने और बच्चों को ये सिरप अपना शिकार बनाएगा। सवाल तो ये भी है कि आखिर मध्य प्रदेश समेत देश भर में ऐसे कितने कफ सिरप हैं जो जहरीले हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18। और कफ सिरप कांड के बाद ड्रग विभाग एक्शन मोड में। भोपाल के दवा बाजार में ड्रग विभाग ने छापेमार कार्रवाई की है। रेस्पीफ्रेज D और रेस्पीफ्रेज ANF सिरप को भी जब्त किया गया है। विभाग की ओर से कफ सिरप के सैंपल लिए गए हैं। साथ ही जांच रिपोर्ट आने तक कफ सिरप की बिक्री पर रोक लगा दी गई है। भोपाल में तेज रफ्तार कार ने युवक को मारी टक्कर। हादसे में युवक घायल, अस्पताल में भर्ती। पूरी तरीके से अलर्ट मोड पर नजर आ रहा है। राजधानी भोपाल सहित
प्रदेश के अन्य जिलों में लगातार जो है वो छापामार कार्रवाई की जा रही है। जो प्रतिबंधित जो कप सिरप है उनको यहाँ पर जब्त किया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि कल देर शाम जिन 2 कप सिरप को मध्य प्रदेश में अमानक करार दिया गया है उनको यहाँ पर जब्त किया गया है और आप देख सकते हैं कि ये उसी कंपनी के ये कप सिरप है और यहाँ पर जो है वो मिले थे। और आप अब से कुछ देर पहले टीम यहाँ पहुंची तो टीम ने इन जो सैंपल लिए हैं उसके अलावा जो यहाँ पर सिरप थे उनको जब्त भी किया है। तो देखिए निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश में अब जिस तरीके से ताबड़तोड़ कार्रवाइयां देखने को मिल रही हैं कि जिस तरीके से 3 कंपनियों के कप सिरप को सरकार ने बैन किया उसके बाद आप देख सकते हैं कि दोनों जो है वो सैंपल के लिए से यहाँ से दोनों ही कंपनियों के जो ब्रांड हैं उनको तो छिंदवाड़ा में हुई बच्चों की मौत के बाद राजगढ़ प्रशासन ने भी कमर कस ली है। ड्रग इंस्पेक्टर की टीम जिले भर के मेडिकल स्टोर्स पर जांच तेज कर चुकी है। टीम ने कई मेडिकल स्टोर से बच्चों को दी जाने वाली कफ सिरप के सैंपल लिए। दमोह जिले में भी प्रशासन अलर्ट पर है। प्रशासन और औषधि विभाग के साथ पुलिस टीम ने थोक दवा विक्रेताओं की दुकान और गोदामों पर छापेमार कार्रवाई की है। कोल्ड्रिप कफ सिरप यहां नहीं मिला। प्रशासन दूसरी कंपनियों के कफ सिरप प्रशासन ने जब्त किए। इंदौर में कलेक्टर शिवम वर्मा ने CMHO और फूड एंड ड्रग डिपार्टमेंट को सख्त निर्देश जारी किया है। कहा है कि वो लगातार मेडिकल स्टोर्स, शिशु रोग विशेषज्ञों और अस्पतालों पर नजर रखें और अगर वहीं कोई चूक हुई तो सख्त कार्रवाई इसके बाद होगी। और चलिए अब आपको बताते हैं कफ सिरप कांड में अब तक स्वास्थ्य विभाग की ओर से क्या क्या कार्रवाई की गई है। 4 अक्टूबर को BMO डॉक्टर अंकित सल्लाम, डॉक्टर प्रवीण सोनी के खिलाफ FIR दर्ज हुई। श्रेयसन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के खिलाफ FIR की गई है। 5 अक्टूबर को SIT ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया था। 6 अक्टूबर को डॉक्टर प्रवीण की पत्नी के मेडिकल स्टोर का ड्रग लाइसेंस निरस्त कर दिया गया और 6 अक्टूबर को ही छिंदवाड़ा, जबलपुर के ड्रग इंस्पेक्टर्स को सस्पेंड कर दिया गया। इसके अलावा औषधि प्रशासन के डिप्टी डायरेक्टर को भी सस्पेंड कर दिया गया है।